हे राइडर्स आज के छोटे से वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने चेन में क्विक लिंक लगा सकते हैं क्विक लिंक लगाना बहुत ही यूसफुल है और बहुत ही जादा इजी है यह आपको बचाता है ड्यूरिंग आपके राइड में अगर कभी बाइचांज आपका चेन टूट जाए एकसेस प्रेशर के वज़े से क्विक लिंक लगाने के लिए आपको इन दो चीजों की जुरत पड़ेगी एक है क्विक लिंक यह क्विक लिंक मेरा 3x8 स्पीट का है आपके साइकल के चेन के साब से कुईक लिंक आपको बाजान में मिल जाएंगे मैंने क्विक लिंक 20 रुपे में खरीदा था जबकि इसकी ऐमर्पी 500 रुपए है सेकंड चीज जो आपको चाहिए आपके क्विक लिंक को लगाने के लिए वह है एक चेन कटर टूल चेन कटर टूल कुछ इस तरीके का आपको मिलता है मार्केट में मल्टी टूल के साथ यह अलग भी आते हैं इसका बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा चेन को काटने के लिए आप देख सकते हो यहां पर दो स्मॉल उपनिंग्स है जिसमें से इस मिडल वाले में हम लोग चेन को फसाते हैं हूद किस तरीके से करेंगे आप वह मैं आपको दिखा दाऊ Dayавно चेन काटार को अच्छी तरवे से फिक्स करने के बाद आप चेन काटर को स्लॉली-सलॉली मॉफ करना शूरू कीजिए जिस से आपके पिन दूसी तरफ से निकलना स्टार्ट हो जायगा जहां से आपको rolling plate को निकाल लेना है दोनों तरफ के rolling plate निकलने से हम बड़ी easily अपने quick link को कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं जो बाद में इस तरीके से attach हो जाएगा Now for the last step आप अपने quick links को packet में से निकाल के एक quick link को आप पीछे की तरफ से कुछ इस तरीके से लगा दीजिए और दूसरे quick link को आप सामनी की तरफ से push करके कुछ इस तरीके से लगा दीजिए अपने chain में एक बार लगने के बाद आप अपने दोनों chain को सामनी की तरफ पुश करके quick links को कुछ इस तरीके से attach कर लीजिए आपका quick link अब आपके chain में attach हो चुका है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बार attach होने के बाद आपने chain को एक बार जोर की थोड़ा सा spin कीजिए ताकि वो अच्छी तरीके से अपने जगे पर set हो जाए और right के दौरा ना निकले So guys I hope आप लोगों को इस वीडियो काफी अच्छा लगा होगा और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like करो, share करो अपने दोस्ते के साथ और अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो को लेके till then keep pedaling, stay fit and always smile बाई बाई